हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल घर गृहस्थी। मैं हूं आपकी दोस्त स्मृति। दोस्तों, सर्दी का मौसम आ गया है और सर्दी का मौसम आते ही अपने साथ लेकर आता है सर्दी, खांसी, जुकाम, हल्का बुखार और इस तरह की बहुत सारी छोटी मोटी परेशानियां। और अक्सर हम इन छोटी मोटी परेशानियों के लिए बाद बाद में दवाइयां लेना पसंद नहीं करते, क्योंकि इस तरह की दवाइयां और एंटीबायोटिक्स जो हमें सर्दी जुकाम के लिए लेने पड़ते हैं उनके बहुत सारे नुकसानदायक असर भी होते हैं, साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो बचपन से हम सभी अपने घरों में छोटी छोटी बीमारियों के लिए कई घरेलू नुस्खे अपनी दादी माँ से या नानी से सुनते आए हैं। और इन नुस्खों में एक चीज जो एंटीबायोटिक की जगह यूज की जाती रही है सालों से, वो है हल्दी। हल्दी ना सिर्फ सर्दी, खांसी, जुकाम, जोड़ों का दर्द दूर करती है, बल्कि और भी बहुत सारे फायदे हैं इसके। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार हल्का हो अगर, तो उससे बचने के लिए हल्दी वाला दूध किस तरह से तैयार करना है। ये हल्दी वाला दूध जो हम तैयार कर रहे हैं ना सिर्फ सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार भगाएगा, इसके अलावा भी इसके सैकड़ों बेनिफिट्स होते हैं बॉडी के लिए। अगर आपको ये सारी समस्याएं नहीं है तो भी सर्दी में इसका सेवन प्रतिदिन रात को करना बहुत फायदेमंद होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आयुर्वेदिक तरीके से हल्दी वाला दूध तैयार करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होता है देसी गाय का दूध। अगर आपके यहाँ गाय का दूध अवेलेबल नहीं है तो जो भी अवेलेबल है आप वो ले लें, लेकिन ओरिजिनल तरीके में गाय का दूध ही इस्तेमाल किया जाता है ताकि इसका पूरा फायदा हो। तो यहाँ हम 1 गिलास दूध प्रिपेयर करने वाले हैं, तो 200 ml करीब दूध मैंने यहाँ करीब 1 गिलास ले लिया है और इसको एक पैन में गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है। अब साथ ही मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी, 4 चम्मच के करीब, क्योंकि हम इस दूध को उबालेंगे तो उसके लिए जलने के लिए हमें थोड़ा सा चाहिए। तो आप थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसके अंदर। अब हमें तैयार करनी है हल्दी। तो यहाँ पर मैंने ली है ये कच्ची हल्दी। ये देखने में अदरक के जैसी ही होती है और सर्दियों के मौसम में सब्जी मंडी में आसानी से मिल जाती है। अगर आपके पास ये हल्दी अवेलेबल नहीं है तो आप साबुत सूखी हल्दी लीजिए, वो भी इतना ही फायदा करेगी, उसे भी कूट कर डाल सकते हैं। और अगर आपके पास साबुत हल्दी भी नहीं है तो आप हल्दी पाउडर डालें, लेकिन वो आखिरी चॉइस है। तो यहाँ मैं एक कच्ची हल्दी ले रही हूँ और इसका आधा हिस्सा मैं यूज कर लूंगी। तो सबसे पहले इस तरह हमें कच्ची हल्दी को चाकू से ऊपर से हल्का हल्का छील लेना है, जिस तरह से कि आप अदरक को छीलते हैं। और इस तरह छील लेने के बाद आप देखिए इस तरह की आपको दिखेगी और हाथों पे भी इसका पूरा रंग आ जाता है। तो अगर आप अपने हाथ पीले नहीं होने देना चाहते, रंग नहीं चाहते, तो आप ग्लव्स पहन सकते हैं और उसके बाद इसको छील सकते हैं। छीलने के बाद हमको इसको कद्दूकस कर लेना है और करीब 1 चम्मच भर के हमें कद्दूकस करी हुई हल्दी की जरूरत होगी। यहाँ दूध में उबाल आ गया है तो ये कद्दूकस करी हुई हल्दी हमने इसमें डाल दी है और धीमी गैस पे अब हमें दूध को करीब 7-8 मिनट और बॉईल करना है। गैस को बिल्कुल आप कम करके रखिए ताकि धीरे धीरे ये दूध में उबलती रहे और इसका पूरा अर्क आ जाए। अगर आपको बहुत ज्यादा जुकाम खांसी की समस्या भी है तो यहाँ पे 2 से 3 काली मिर्च भी आप इसमें डाल दीजिए। अगर आप यूं ही हल्दी वाला दूध पी रहे हैं तो काली मिर्च की जरूरत नहीं है, पर अगर आपको सर्दी जुकाम बुखार है तो आप 2-3 काली मिर्च को कूट के या साबुत इसी दूध में डाल दीजिए और इन्हें भी बॉईल होने दीजिए। ध्यान रखिए इस दूध में आपको चीनी नहीं डालनी होती है और इसको आपको ऐसे फीका ही बनाना है। और बाद में अगर आपको उसका फीकापन पसंद नहीं है तो आप इसको गुड़ के साथ पी सकते हैं या फिर आप देसी खांड मिलाएं अगर आप मिलाना भी चाहते हैं तो। लेकिन चीनी बिल्कुल भी ना मिलाएं, वरना इसका जो फायदा है वो समझिए कि सारा बेकार हो जाएगा। तो चलिए इसको अच्छे से हम उबलने देते हैं पहले थोड़ी देर के लिए। दूध जब अच्छे से उबल जाए तो गैस को बंद कर दीजिए और इसको छान लेते हैं। यहाँ दूध तैयार हो गया है तो मैं इसको छान ले रही हूँ। और इस दूध में आपको खास बात ये याद रखनी है कि आपको इसको जब भी पीना है गरम गरम पीना है, बहुत ठंडा नहीं करना है। अगर तेज गरम पी सके तो अच्छा, वरना गुनगुना आप इसको जरूर पिए। और इसके ऊपर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा दालचीनी पाउडर। ये आपको सर्दी जुकाम में फायदा करेगी, इम्यूनिटी बढ़ाएगी और साथ ही साथ स्वाद भी बढ़ा देगी। जिन लोगों को मीठा नहीं होने के कारण अच्छा नहीं लग रहा उनको भी थोड़ा सा मिठास देगी ये। इसके अलावा कुछ लोग पूछेंगे कि क्या इसमें शहद मिला दे, तो ये बहुत गर्म है, इसके अंदर शहद अभी ना मिलाएं। आप गुड़ के साथ या खांड के साथ इसका सेवन कर सकते हैं। साथ ही साथ याद रखिए कि दिन में आप कभी भी पी सकते हैं, पर सबसे ज्यादा फायदा देता है ये रात को सोते समय अगर आप इसको पिए। तो आप खाना टाइम पर खा लें और करीब 1 घंटे के गैप के बाद अगर सोते समय आप इस दूध को पीकर सोते हैं तो ना सिर्फ आपका सर्दी जुकाम बुखार दूर होगा, इसके अलावा भी ये सैकड़ों बीमारियां शरीर से दूर रखेगा, आपकी इम्यूनिटी बढ़ाएगा। अगर आपको बुढ़ापे रिलेटेड प्रॉब्लम
प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि घुटनों में दर्द, जोड़ों में दर्द, कमर दर्द, ऐसी कोई भी समस्याएं हैं, उन सब चीज़ों में बहुत फ़ायदा करेगा। किसी तरह का इन्फेक्शन है तो ये एंटीबायोटिक की तरह काम करेगा। तो इन सर्दियों आप ज़रूर खुद भी पिएँ और अपने पूरे परिवार के लिए भी बनाएँ और पिलाएँ। आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।